आप सभी को अस्सलाम वालेकुम। जो तुम्हें देख रहे नहीं, पत्थर का पिल्लर। उस जमाने में बिजली नहीं थी, फिर भी कितना अच्छा लेक मशीन से हाथों से घुमा के तैयार करके रखे। मैं आपको उस जमाने की लेक मशीन बताती हूँ। देखो देखो, पत्थर जमीन में से निकालने टाइम में नरम होता है, उसे हवा धूप सभी लग को उसे घट होता सकते। तो ये प्लेस कहाँ है, ये म्यूजियम कहाँ है बोले तो हम भी विजयनगरा लोटस महल में 600 वहाँ टिकट भी लेते 1% को 40 रुपीज़। तो तुम्हें भी जल्दी जल्दी जाओ, जाके देख ले को आओ तो स्टोन म्यूजियम।